इंडोनेशिया के दलदल से सहारा के रेगिस्तान और पैटागोनिया के पहाड़ों तक ऐसी कोई जगह नहीं है जहां मैं नहीं गया हूं। पर इन सभी अलग जगहों में सर्वाइव करने के लिए आपको सही जानकारी और तरीके जानना जरूरी है। इस एपिसोड में मैं आपको पूरी दुनिया में ले जाऊंगा और दिखाऊंगा जिंदा कैसे रहा जाता है, चाहे आप रेगिस्तान में हो, जंगल में या फिर बर्फ के बीच। और मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स भी दूंगा जो आपने पहले कभी नहीं देखी होंगी। हर एपिसोड के शूट के दौरान हम बहुत सी मुश्किलों का सामना करते हैं जो हम प्रोग्राम में दिखा नहीं पाते, पर आज दिखाएंगे। बहुत मजा आएगा।